प्रकृति के रूप में निरंतर परिवर्तन होता रहता है। इस परिवर्तन के आधार पर हमारे देश में 6 ऋतुओं का आगमन होता है। हर ऋतु पृथ्वी को नए सौंदर्य से मंडित कर देती हैं। 6 ऋतुओं में वर्षा एक प्रमुख ऋतु है। ग्रीष्म ऋतु के बाद आषाढ़ और सावन दोनों महीनों में वर्षा ऋतु दिखाई पड़ती है। तो बच्चों, आज हम वर्षा ऋतु के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए अब हम कविता को आवृत्ति करेंगे। रिम झिम सी बूंदे जग के आंगन में आई, अपने लघु उज्ज्वल तन में कितनी सुंदरता लाई। मेघों ने गरज गरज कर मादक संगीत सुनाया, इस हरी भरी संध्या ने हमको उन्मत्त बनाया। सूखी सरिताओं ने फिर सुंदर नव जीवन पाया, लघु लहरे लहरे पर देखो सौंदर्य नाचने आया। बन उपवन पनप गए सब, कितने नव अंकुर आए, वे पीले पीले पल्लव फिर से हरियाली लाए। वन में मयूर अब नाचे, हंस हंस आनंद मनाए, उनकी छवि देख रही है नभ में घनघोर घटाएं। प्रतिपल हम नाचे खेले, जग जीवन मधुर बनाए, अपने छोटे से घर में सुख का संसार बनाएं। रिमझिम सी बूंदे जग के आंगन में आई, अपने लघु उज्ज्वल तन में कितनी सुंदरता लाई। इसका मतलब है, जब बारिश के बूंद पृथ्वी पर पड़ता है, पानी की बूंदें अपने उज्ज्वल तन में बहुत सारी सुंदरता लाते हैं। मेघों ने गरज गरज कर मादक संगीत सुनाया, इस हरी भरी संध्या ने हमको उन्मत्त बनाया। इसका मतलब, वर्षा ऋतु के आगमन पर मनुष्य बादल के मादक संगीत सुनकर और हरी भरी संध्या को देखकर उन्मत्त हो जाता है। सुखी सरिताओं ने फिर सुंदर नवजीवन पाया, लघु लहर लहर पर देखो सौंदर्य नाचने आया। इसका मतलब, वर्षा ऋतु में सूखी नदियों में पानी भर जाता है और छोटी छोटी लहरें खिलती है। यह बहुत सुंदर लगता है। वन उपवन पनप गए सब, कितने नव अंकुर आए, वे पीले पीले पल्लव फिर से हरियाली लाए। इसका मतलब, वर्षा ऋतु में वन उपवन पनप जाते हैं। पहले पीले पल्लव और बाद में हरियाली छा जाती है। वन में मयूर अब नाचे, हंस हंस आनंद मनाए, उनकी छवि देख रही हैं नभ में घनघोर घटाएं। इसका मतलब, काले बादल को देखकर मयूर नाचता है, मोर की सुंदर छवि घनघोर घटाएं देख रही है। प्रतिपल हम नाचे खेलें, जग जीवन मधुर बनाएं, अपने छोटे से घर में सुख का संसार बनाएं। इसका मतलब, प्रतिपल हम नाचेंगे, खेलेंगे और जग जीवन को मधुर बनाएंगे। इसी तरह हम सुख का संसार बनाएंगे। अब हम कठिन शब्दों का अर्थ के बारे में जानेंगे। लघु, लघु का मतलब छोटा। पल्लव, पल्लव का मतलब पत्ते। मयूर, मयूर का मतलब मोर। छवि, छवि का मतलब शोभा। उज्ज्वल, उज्ज्वल का मतलब उजाला या स्वच्छ। मादक, मादक का मतलब मतवाला करने वाला। उन्मत्त,
उन्मत्त का मतलब प्रसन्नता से पागल। सरिता, सरिता के मतलब नदी। नवजीवन, नवजीवन का मतलब नया जीवन। पनपना का मतलब विकसित होना। घनघोर मतलब बहुत घना। घटा, घटा मतलब बादल। प्रतिपल मतलब हमेशा या सर्वदा। उपवन मतलब बाग या बगीचा। तो बच्चों, आज के हिंदी कलांश यही समाप्त हुआ। धन्यवाद।